हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। होप कि आप सब लोग अच्छे हैं और दुआ करता हूं कि आप सब लोग अच्छे ही रहें। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द थिन कॉन्फिडेंशियल। पहले तो बेइंतहा फ्रॉम द कोर ऑफ माय हार्ट माफ़ी चाहता हूं कि मतलब वो वीडियो देर में अपलोड करने के लिए, और हालांकि थोड़ा काम के चलते रहते वीडियो अपलोड नहीं हो पाया, मगर इस पर एश्योर करता हूँ वीडियो अपलोड होते रहेंगे एवरी वीक। और क्या, मस्त प्लान है। ओए होए, होते रहेंगे, वीडियो अपलोड हो। कैसा लगा मेरा मजाक? नहीं नहीं, सच में अपलोड हो, ठीक है, सच में अपलोड होगा वीडियो। और अभी घर में है, और अभी बहुत सारा आगे आगे चलकर बहुत सारा सरप्राइजेस आने वाला है। देखिए मेरा छोटा सा गार्डन देख लीजिए, हाउ इज इट। और क्या, थोड़ा मतलब थोड़ा अभी मतलब इतना इतना क्या आइडियाज़ नहीं है कि मतलब क्या वीडियो, कौन सा ऐसे मतलब मैच्योर कंटेंट वाला आइडिया हमारे पास तो नहीं है फिलहाल। फिर भी मैच्योर कंटेंट वाला वीडियो तो अभी तक नहीं है। दैट्स माय ब्रो, we both are brothers of destruction, not that Undertaker and Kane, Arun and Atis। और क्या मेरा फोकस नहीं हो पा रहा। फिर भी अगर आप लोगों का अगर साथ रहा तो आगे चलकर वो सब भी हासिल कर लूँगा, ठीक है ना। फिर भी दुआ में याद रखना, मेरे साथ चलते रहना। बस इतना है, थोड़ा बोल के फ्री होने के लिए। और बट आई एश्योर यू, नाउ आई एम सीरियस, ओके, नाउ आई एम सीरियस। आई एश्योर यू कि मतलब आगे चलकर बहुत सारा सरप्राइजेस आने वाले हैं। बस सपोर्ट दीजिएगा, आपका कोऑपरेशन मुझे चाहिए। सपोर्ट बना के रखिएगा, और आगे चलकर बहुत सारे सरप्राइजेस आने वाले हैं। यही मेरा कंटेंट बनाने का मतलब मेन मकसद है कि मेरा जो कंप्यूटर था, मैं अपना नया कंप्यूटर बनवा लिया हूँ, नया कंप्यूटर, और ये खुद सब पार्ट्स लाके खुद में बनाया हूँ, ठीक है, मतलब विद ए हेल्प ऑफ बिग ब्रदर। और बाकी सब ऑनलाइन ही, मतलब जो कंप्यूटर के पार्ट्स थे सब कुछ ऑर्डर कर लिया था ऑनलाइन, और मैं खुद बनाया हूँ। और एक भाई भी हैं, ठीक, टेक्नीशियन भाई, ब्रदर है, भाई है, वो भी मुझे बहुत हेल्प किया। पूरा रेडी हो चुका है विथ पावरफुल ग्राफिक्स। दिखाएंगे, लेट मी शो यू माय कंप्यूटर। हेलो गाइस, ये है मेरा नया पीसी। ये जो मॉनिटर है पूरा 4K का मॉनिटर है, एंड ग्राफिक्स कार्ड। इसका जो RGB हेडफोन जो है ना, बहुत ज़बरदस्त लगा है।